अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो होने वाली है कुछ लंबी। वीडियो के अंदर आप देख रहे हैं कि इंजन की कंडीशन, आप इंजन की कंडीशन देख के ख़ुद अंदाज़ा लगाएं कि इंजन की ओवरऑल हेल्थ क्या होगी, इंजन की कंडीशन क्या है। नेक्स्ट ये है कि ये गाड़ी 2019 मॉडल है और इसके अंदर अभी तक 0W20 का ग्रेड चल रहा है। अब 0W20 का ग्रेड क्यों चल रहा है, आपने इंजन की कंडीशन देख के अंदाज़ा लगा लिया होगा कि शुरू से इसके अंदर जेन्युइन प्रोडक्ट और सही ग्रेड डलने की वजह से इंजन की क्या कंडीशन है। एंड के ऊपर मैं आपसे इसकी माइलेज भी शेयर करूंगा कि ये गाड़ी इस वक्त कितना चल चुकी है। मार्केट के अंदर 2 नंबर ऑयल और रीपैक ऑयल इस तरह बिक रहा है जैसे स्वाब का काम हो, और इस स्वाब में शामिल होकर लोग अपनी गाड़ी की इंजन का ऑयल चेंज करवाते हैं, बाद में इंजन से भी हाथ धोते हैं। बाद में लोग ये कंप्लेन करते नज़र आते हैं कि हमने तो सही ऑयल डलवाया था और टाइम से ऑयल चेंज करवा देते, फिर भी हमें इंजन से हाथ क्यों धोना पड़ा। इसका सीधा और साफ जवाब ये है कि मार्केट में लोग कम रेट सुनकर ऑयल चेंज करवा लेते हैं। चूँकि वो ऑयल सस्ता या जाली होता है तो लॉन्ग टर्म में वो सारी कसरत भी निकल जाती है और बचत भी निकल जाती है। अब बात करते हैं वीडियो में ऑयल चेंज की। इस गाड़ी के अंदर हम कैंडाल 0W20 का ऑयल यूज़ कर रहे हैं। कैंडाल एक अमेरिकन प्रोडक्ट है जो डायरेक्टली पाकिस्तान में अमेरिका से इंपोर्ट होता है, और इस ऑयल को आप अपनी गाड़ी में 7 से 8,000 किलोमीटर इजीली यूज़ कर सकते हैं। इंपोर्टेड प्रोडक्ट होने की वजह से आपकी गाड़ी की ओवरऑल परफॉर्मेंस में आपको वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा। मैं हमेशा एडवाइस करता हूं कि अपनी गाड़ी के लिए किसी प्रोफेशनल या एक्सपर्ट की एडवाइस ली जाए, ताकि आपको गाड़ी के हिसाब से और इंजन की कंडीशन के हिसाब से गाड़ी का ग्रेड रिकमेंड करे, ताकि लॉन्ग टर्म में आपकी गाड़ी की हेल्थ भी ठीक रहे और ओवरऑल परफॉर्मेंस भी, और आपको एक लंबे अरसे तक कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। साथ साथ हमेशा ऑथोराइज्ड आउटलेट से अपनी गाड़ी का ऑयल चेंज करवाएं ताकि आप नुकसान से बच सकें। मार्केट में रीपैक ऑयल की बहुत सारी क्वालिटी सेल हो रही हैं कि उसकी डिटेल में किसी और दिन आप लोगों से शेयर करूंगा। आता हूं इस गाड़ी करोला की तरफ। ये तकरीबन 1,78,000 किलोमीटर चल चुकी है और इसके अंदर 0-20 का ग्रेड चल रहा है। ये वीडियो इस बात की निशानदेही करती है कि आपकी गाड़ी में अगर जेन्युइन प्रोडक्ट डल रही हो तो आपको कभी उसमें कोई परेशानी नहीं होगी। कभी भी वक्ती बचत को ना देखें, अपने लाखों रुपए की गाड़ी को देखें। जिस तरह हमारे जिस्म के लिए खालिश खुराक ज़रूरी है, उसी तरह गाड़ी के इंजन के लिए जेन्युइन इंजन ऑयल और प्रोडक्ट का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप हमें विज़िट करना चाहते हैं तो हमारी आउटलेट है हरबंसपुरा के एरिया में, सहाफ़ी और हजवेरी सोसाइटी के पास। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल में हमारा नंबर मेंशन है, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और जेन्युइन प्रोडक्ट अपने घर पे या ऑफिस में मंगवाने के लिए हमसे रब्ता करें। पहले प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करें फिर फ़ैसला करें, क्योंकि हमारे ऑयल की ऑफिशियल गारंटी होगी आपको।